बाथरूम में गैस गीजर ऑन किया, दरवाजा बंद किया और इंसान जिंदा अंदर गया, लाश बनकर बाहर आया। गैस गीजर आग से पानी को गर्म करता है और आग को चाहिए ऑक्सीजन। अगर बाथरूम में वेंटिलेशन नहीं है तो गीजर सारी ऑक्सीजन को खींच लेता है और बनाता है कार्बन मोनोऑक्साइड, एक जहरीली गैस। ये गैस ना दिखाई देती है, ना बदबू देती है। नहाते वक्त चुपचाप फेफड़े में जाती है, दिमाग को ऑक्सीजन मिलना बंद, पहले चक्कर, फिर बेहोशी और फिर साइलेंटली मौत बाथरूम के अंदर ही। अगर जिद है गैस गीजर की तो उसे बाथरूम से बाहर लगाओ और वेंटिलेशन जरूर रखो। इस वीडियो को शेयर करो कि किसी की जान बच जाए। और वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर से करना।